वफाकी हुकूमत ने IMF की हदायत पर सैलाबी नुकसानात का नजरसानी शुदा तखमीना तैयार कर लिया है, जिसके मुताबिक फसलों, इंफ्रास्ट्रक्चर और लाइफ स्टॉक समेत नुकसानात 700 अरब रुपए तक पहुँच गए हैं, जबकि इब्तदाई तखमीना 360 अरब रुपए था। चश्माई इक्तसादी जायजा मुज़ाकरात में IMF को नुकसानात, लेबर फोर्स, हाउस होल्ड सर्वे पर ब्रीफिंग दी गई। हुकूमत आइंदा हफ्ते नया पाकिस्तान लेबर फोर्स सर्वे जारी करेगी, जिसमें गुर्बत, बेरोजगारी, आमदन, अखराजात के रुझानात शामिल होंगे, जबकि पाकिस्तान सोशल एंड लिविंग स्टैंडर्ड सर्वे के नताइज भी रवा माह जारी होंगे।